हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला छींक को पसंद फरमाते हैं और जमाई को नापसंद फरमाते हैं। जब तुम में से किसी को छींक आए और वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो हर उस मुसलमान के लिए जो उसे छींक को सुने जवाब में यरहमुकल्लाह कहना ज़रूरी है। और जमाई लेना शैतान की तरफ से होता है, लिहाजा जब तुम में से किसी को जमाई आए तो जितना हो सके उसको रोके, क्योंकि जब तुम में से कोई जमाई लेता है तो शैतान हंसता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।